देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने यहाँ पर कटिंग करके इसे इंस्टॉल किया है और इसकी नो साउंड की प्रॉब्लम जो थी मैंने यहाँ पर इसे सॉल्व किया है। तो आप भी कर सकते हो। वीडियो को पूरा देखिए बिना स्किप किए और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लाइक जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। तो नो साउंड की प्रॉब्लम को मैंने इस तरीके से सॉल्व किया है। एक ये ब्लूटूथ इसके अंदर का बेकार हो चुका था, तो मैंने ऊपर का ये जो आता है हमारा लोकल ब्लूटूथ, इसे यहाँ पर इंस्टॉल किया है बहुत ही सिंपल तरीके से। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आईसेफ टेक्नीशियन वर्क। कैसे फ्रेंड्स, आई होप आप अच्छे होंगे और अच्छे रहोगे। देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास ये जेब्रॉनिक 4.1 का यहाँ पर होम थिएटर रिपेयर के लिए आया है। मैं इसका मॉडल नंबर भी आपको बता देता हूँ। देखिए, ये देखिए जेब्रॉनिक सांबा 4.1 मल्टीमीडिया स्पीकर। और देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ पर इसका स्पीकर का दिया हुआ है, इनपुट और आउटपुट का। ये यहाँ पर इसका एक सबवूफर दिया हुआ है जो कि 6 इंच में है। इसमें ब्लूटूथ भी नहीं चल रहा है, तो स्टेप बाय स्टेप इसको रिपेयर करेंगे फ्रेंड्स और आपको दिखाएंगे किस तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो बने रहिएगा वीडियो में। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। आप वीडियो देखते हो, वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। चैनल को सब्सक्राइब का पैसा थोड़ी ना लगता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बने रहिएगा वीडियो में। तो चलिए फटाफट से मैं इसे खोल लेता हूँ। पीछे का पार्ट है उससे हमें खोलना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि इसकी प्रॉब्लम जो भी है वो आगे से है। हमने फॉल्ट को देखकर ही पहचान लिया था कि इसकी जो भी प्रॉब्लम है आगे से है, तो पीछे से हम बिल्कुल भी नहीं खोलेंगे। तो आपने ये फ्रंट वाला पार्ट खोल लेना है, जो कि मैंने पहले से ही खोल रखा है। तो देखिए, इसका सामने का जो फ्रंट पार्ट है वो मैंने यहाँ से खोल लिया है। बहुत ही सावधानी पूर्वक खोलना है, वरना टूट सकता है। तो देखिए, यहाँ पर फ्रंट पार्ट खुल चुका है। तो अभी हमने जो इसके वॉल्यूम के, तो सबसे पहले आपने यहाँ के जो इसके नॉब होते हैं, नॉब को खोल लेना है खींच के यहाँ से, और इसके अंदर इसके जो नट आते हैं टाइट करने के, उन्हें खोल लेना है। और बाद में ये देखिए, अब इसके जितने भी ये स्क्रू है, स्क्रूओं को यहाँ पर खोल लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से। तो मैं फटाफट से यहाँ पर खोल के बता देता हूँ जितने भी है। अभी मैंने एक हाथ से कैमरा पकड़ रखा है और एक हाथ से मैं यहाँ पर इन्हें खोल रहा हूँ। तो चलिए फटाफट खोलकर मैं बता देता हूँ आपको। तो देखिए, यहाँ पर मैंने इसे खोल लिया है और ये वाला इसका बोर्ड है, इस बोर्ड को यहाँ से ऊपर उठा लेना है। देखिए, मैंने कुछ इस तरीके से इसे यहाँ पर मैंने सब खोल लिया है, जो कि हमारा फ्रंट पैनल होता है। पीछे से हमें खोलने की कोई भी ज़रूरत नहीं। इस सेट में क्या हो रहा है फ्रेंड्स, हम जैसे ही सेट को ऑन कर रहे हैं, जेब्रॉनिक 4.1 का ये सांबा मॉडल है, जैसे कि हम इसे ऑन कर रहे हैं, ऑन करते ही ये ऑन तो हो रहा है, लेकिन इसमें जो है नो साउंड की प्रॉब्लम बन रही है। तो हमने इसकी आईसी वाईसी तो सब चेक कर लिए, पीछे से इसका कुछ भी प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम इसका आगे से। तो आगे जो है प्रॉब्लम जो भी होगा आपके सामने होगा। तो मैं यहाँ से सेट को ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर सेट ऑन हो चुका है। देखिए, इसकी जो एलईडीज़ है यहाँ पर जल चुकी है। तो अभी जो इसकी ब्लूटूथ है, यहाँ पर ब्लूटूथ के जो हमारे वोल्टेज होते हैं 5 वोल्ट, हम 5 वोल्ट चेक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर 5 वोल्ट हमने चेक कर लिए है, पहले तो चेक कर लिए। फिर यहाँ पर मैं ग्राउंड को यहाँ पर कनेक्ट कर लेता हूँ और ये देखिए मल्टीमीटर को यहाँ पर रख लेता हूँ मैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर 5 वोल्ट मिल चुकी है। 5 वोल्ट आने के बावजूद भी ये वाला जो यहाँ का इसका ब्लूटूथ सेक्शन होता है, ये वाला, ये रन नहीं कर रहा है। और ये मैंने यहाँ पर हर तरीके से कोशिश करके देख ली, यहाँ पर ये हीट भी नहीं हो रहा है। लेकिन ये एसएमडी होने के कारण हम इसे रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन इसके जो कंपोनेंट है वो न मिलने के कारण यहाँ पर ये वर्क नहीं कर रहा है। तो कंपनी के सेट में अगर ये प्रॉब्लम आपको जब भी देखने को मिलती है, तब आपने कुछ भी नहीं करना है। एक हमारा जो इस तरीके का ब्लूटूथ पैनल आता है, इस तरीके का ब्लूटूथ पैनल ले लेना है, जो कि आपको 100 से 150 रुपये में लोकल मार्केट में मिल जाता है। तो मैंने परचेस कर लिया है। और आपका जो फ्रंट पैनल है, देखिए ये वाला जो फ्रंट पैनल है आपका, इसमें कुछ इस तरीके से मैंने ग्राइंडर की मदद से यहाँ पर ये कटिंग कर लिया है और इसके अंदर ये फिक्स कर देना है और 2 स्क्रू से यहाँ पर कस के इसका कनेक्शन कर देना है। तो वीडियो में मैं आपको सब बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से क्या प्रोसेस होने वाला है। आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और प्यारा सा फीडबैक कमेंट की मदद से आप दीजिएगा।
तो देखिए वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल के कोई सब्सक्राइब करने के पैसे नहीं लगते हैं। आप वीडियो देखते हो, वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको किस तरीके से कनेक्शन करना है बता देता हूँ। तो मल्टीमीटर को मैं बाजू में रख लेता हूँ। यहाँ पर अब इसमें कोई भी सॉल्यूशन नहीं बचा है इसका, तो यहाँ से मैं इसे इस तरीके से कर लेता हूँ। तो देखिए अब इसमें हमने 5 वोल्ट सप्लाई जो कि हमारी है, यहाँ पर आपने आपका जो ब्लूटूथ पैनल है उसमें ये जिक लगा लेना है जो कि 5 वोल्ट के लिए होती है। लीड भी यहाँ पर जिक लगा लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से जो मैंने लगा ली है। अब आपके ये ब्लूटूथ पैनल आपको दिखाई दे रहा होगा, इसमें साफ साफ लिखा है यहाँ पर GND यानी कि ग्राउंड और 5 वोल्ट। तो 5 वोल्ट इसकी जो फर्स्ट नंबर पिन है 5 वोल्ट है, तो 5 वोल्ट को 5 वोल्ट की जगह पर मैं यहाँ पर एक कैपेसिटर लगाया है। फर्स्ट नंबर पिन, ये जो फर्स्ट नंबर वायर आ रहा है यहाँ पर 5 वोल्ट, और ये जो रेड कलर का दिख रहा है आपको ये ग्राउंड से अटैच है, तो इसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट करते हैं। यहाँ पर आपको मैं 5 वोल्ट कहाँ पर आती है ये भी बता दूंगा। इस वाले जो कैपेसिटर है, इस वाले कैपेसिटर के ऊपर आपने इसे 5 वोल्ट दे देना है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर सेट ऑफ करके ये प्रोसेस बता देता हूँ। तो देखिए आपको इसमें 5 वोल्ट देने से पहले इसकी जो ये प्रिंट है, जो पॉजिटिव की ये वाली जो प्रिंट है यहाँ पर कट कर देना है, ताकि हमारा जो ब्लूटूथ का सेक्शन है इसमें कोई भी वोल्टेज ना जाए। तो देखिए मैं एक कटर की मदद से यहाँ पर इसे कट कर देता हूँ ताकि इसमें कोई भी 5 वोल्ट सप्लाई ना जाए। तो मैंने यहाँ पर प्रिंट कट कर ली है। अब हमने इस कैपेसिटर के ऊपर से ये 5 वोल्ट यहाँ पर दे देना है। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे ग्राउंड कनेक्ट कर लेता हूँ। देखिए ग्राउंड का कनेक्शन हो चुका है, और साथ ही में यहाँ पर मैं इसी कैपेसिटर के बाजू में यहाँ पर पॉजिटिव 5 वोल्ट के सप्लाई दे देता हूँ। अब इतना देने के बाद में आपने ये जो रेड वायर है आपकी, वो यहाँ पर एंटीना की होती है यानी कि FM की होती है, उसका हमें यहाँ पर कोई लेन देन नहीं है। तो यहाँ पर इसे मैं कट कर लेता हूँ। कट कर लेने के बाद में आपकी बची ये 3 वायर, तो 3 वायर में आपको बीच वाली ग्राउंड मिलती है और लेफ्ट वाली लेफ्ट चैनल की, राइट वाली राइट चैनल की, यानी ये स्टेरियो होता है। तो सीधे सीधे हमने हमारा जो वॉल्यूम का, इसमें जो भी बहुत ही सिंपल तरीके से बता रहा हूँ मैं आपको, पीछे की ओर जाने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। कुछ लोग क्या होते हैं, पीछे का पैनल खोलते हैं, वहाँ पर ब्लूटूथ लगा लेते हैं और पीछे जो हमारी ऑक्स की सॉकेट होती है वहाँ पर इनपुट दे देते हैं। तो पीछे जाने की कोई ज़रूरत नहीं, बहुत ही सिंपल प्रोसेस से मैं आपको सिखाने वाला हूँ। वीडियो में अंत तक बने रहिए और वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा। तो देखिए इसका जो ग्राउंड है यहाँ पर ग्राउंड कनेक्ट कर लेना है, जो कि मैंने कर लिया है। और इसका जो लेफ़्ट राइट है, ये जैसे कि हम इनपुट में हमारा जो एम्पलीफायर होता है वहाँ पर दे देते हैं, 100 K का पोटेंशियोमीटर होता है कोई भी एम्पलीफायर, तो उसी तरीके से इसका जो यहाँ पर 10 K का है उसके इनपुट पे यहाँ पर दे देना है। बाकी प्रोसेस कुछ भी करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। अब ये देखिए यहाँ पर हमारा वायरिंग का जो कनेक्शन है ये तो इतना हो चुका है। अब हम यहाँ पर देखेंगे क्या हमारा पैनल यहाँ पर वर्क करता है। तो चलिए मैं यहाँ से सेट को ऑन कर लेता हूँ। तो जैसे मैंने सेट को ऑन किया, देखिए हमारा ब्लूटूथ यहाँ पर रन कर रहा है और इसमें ब्लूटूथ लग चुका है। तो सॉरी फ्रेंड्स, FM लग चुका है। तो यहाँ से मोड चेंज करके मैं ये ऑक्स मोड में चला गया। अभी यहाँ पर मैं मोड चेंज करके आपको ब्लूटूथ लगाकर बताता हूँ। तो देखिए ये देखिए ब्लूटूथ मोड कहा इसने, ब्लूटूथ लग चुका है। अब इसका ब्लूटूथ मैं कनेक्ट करूँगा मेरे मोबाइल से और आपको रन करके बताऊँगा। तो फ्रेंड्स इसका जो ग्राउंड है यहाँ से निकल चुका था, जिसके कारण यहाँ हमिंग की प्रॉब्लम बनी थी। तो मैं फटाफट से सेट को ऑफ करके यहाँ पर ग्राउंड कनेक्शन कर लेता हूँ और साथ ही मैं आपको ब्लूटूथ कनेक्ट करके बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर BTV09M यहाँ पर ये हमने ब्लूटूथ का नाम आया तो कनेक्ट कर लिया है। देखिए आप देखते हैं ये कनेक्ट होता है या नहीं, सर्चिंग चालू है। देखिए ये यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। देखिए कनेक्टेड फॉर मीडिया ओनली, देखिए अच्छे से कनेक्टेड फॉर मीडिया। तो फ्रेंड्स इसमें समस्या ऐसी बनी थी कि इसमें जो इसका ब्लूटूथ था वो ब्लूटूथ यहाँ पर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा था, जिसके कारण इसमें नो साउंड की प्रॉब्लम बनी थी। तो आपके साथ अगर ये प्रॉब्लम बनती है तो आपने डायरेक्टली कोई भी लोकल या जो भी आपके पास ब्लूटूथ है उस ब्लूटूथ का यहाँ पर कनेक्शन करना है जिस तरीके से मैंने बताया है, और आपका सेट
ओके कंडीशन में यहाँ पर चलेगा। तो आपको यहाँ पर मैं कोई भी NCS सॉन्ग चलाकर बता देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर NCS सॉन्ग चलाकर ये देखिए NCS सॉन्ग यहाँ पर मैंने रन करा है। तो देखिए सॉन्ग चल रहा है, देखिए सेट में आवाज़ आ रही है। अब यहाँ पर इसका वॉल्यूम कम है तो वॉल्यूम को मैं यहाँ से बढ़ा लेता हूँ। देखिए मैक्सिमम वॉल्यूम यहाँ पर हो चुका है और हमारा सेट यहाँ पर रन कर रहा है। देखिए फ्रेंड हमारा सेट यहाँ पर प्रॉपर ऑन वर्क कर रहा है। देखिए किस तरीके से वर्क कर रहा है हमारा सेट यहाँ पर बिल्कुल। ये देखिए वॉल्यूम भी कम ज़्यादा हो रहा है, देखिए इसका बेस भी कम ज़्यादा हो रहा है और सैटेलाइट का जो ट्रबल है यहाँ पर वो भी कम ज़्यादा हो रहा है। तो वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। मिलते हैं अगले किसी इसी तरह का वीडियो लेकर। आप इस वाले कटिंग के साथ मैं इस वाले ब्लूटूथ को यहाँ पर फिटिंग करूँगा, आप अपने अकॉर्डिंग उसमें कट करिएगा। इसका वीडियो मैं नहीं बनाऊँगा, वो बहुत सिंपल प्रोसेस है। बस 2 स्क्रू लगा लेना है और ये जिक निकाल के वहाँ पर दोबारा से इंस्टॉल करना है।